अच्छा, इसकी मैगज़ीन में आते हैं कुल 19 पेलेट। ये मैंने मैगज़ीन भर दी है। इसके साथ ये CO2 कैप्सूल यूज़ होता है। इसको यहाँ पे डालना पड़ता है पिस्टल में। इसको आप खोलेंगे, यहाँ से इस तरह डालेंगे, इसको बंद करेंगे। ये जो पिच है इसको आप टाइट करेंगे। फुल टाइट होगा तो मतलब उसका मुंह खुल जाएगा CO2 बोतल का। उसके बाद आप मैगज़ीन लगा के अब यहाँ से फायर कर सकते हैं। ये इसमें सेफ्टी भी है, ये वाली। अब ये सेफ्टी पर नहीं है, इसको इस तरह करके आप इसको सेफ्टी कर सकते हैं। तो मैगज़ीन लगा के आप इसको, ये है सेमी ऑटो, डायरेक्ट फायर कर सकते हैं। चलिए इंशाल्लाह मैं इस पर ट्राई करता हूँ।